नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल टेक्निकल समय। दोस्तों आज हम बात करेंगे बिना बिजली के सीलिंग फैन के बारे में। तो दोस्तों आप यहां पर सोच रहे हैं बिना बिजली का सीलिंग फैन, तो दोस्तों यहां पर मैं आपको बता दूं, मैं बात कर रहा हूं डीसी फैन यानी कि बैटरी वाले सीलिंग फैन की। तो दोस्तों इसके अलावा आप इसको सोलर प्लेट से भी चला सकते हैं, यानी कि 12 वोल्ट सोलर पैनल से भी इसको चला सकते हैं। अगर आप इसमें 24 वोल्ट देंगे तो ये आपका पंखा खराब हो सकता है। कृपया इसको जब भी आप सोलर प्लेट से चलाएं तो वहाँ पर उसके वोल्ट देख लें, 12 वोल्ट ही उसके होने चाहिए। दोस्तों ये ध्यान रखने वाली बात है। और दोस्तों इस फैन को आप उस एरिया में लगा सकते हैं जहाँ पर लाइट कम आती है। जैसे गांव में अधिकतर लाइट कम आती है या फिर वहाँ कहीं पर लाइट की जो कटौती ज़्यादा होती है, वहाँ पर आप इस फैन को लगा सकते हैं और अपने इन्वर्टर की बैटरी से इसको जोड़ सकते हैं। इसके अलावा अलग से आप अगर बैटरी लगाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक चार्जर लाना पड़ेगा बैटरी का, या फिर सोलर प्लेट लगानी पड़ेगी। अन्यथा आप अगर आपके घर में इन्वर्टर है तो वहीं से बैटरी से ही आप 2 वायर लेके प्लस माइनस इसको उसमें लगा सकते हैं और बीच में एक स्विच लगा सकते हैं और इसको चला सकते हैं। दोस्तों बहुत ही शानदार पंखा है, मुझे तो ये पसंद आया और आपको अगर पसंद आया तो आप इसको परचेज कर सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और दोस्तों वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे पहली बार हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।